So friends, this is a place called as Ghuggu Kham. It's around 4 kilometers from Pangot and around I think 20 kilometers from uh, Nainital. It's a small village, in fact, but beautiful village. You will see. This is the place. This place goes towards Vinayak place, which has a I think forest resort. और ये यहाँ की वैली है, ब्यूटीफुल वैली. अगर आप यहाँ पे किसी भी रिजॉर्ट में रुकते हैं और डिसेंट कैफ़ेज़ ओवर हियर. तो अराउंड 19 किलोमीटर फ्रॉम नैनीताल एंड 4 किलोमीटर फ्रॉम पंगोट. काला डूंगी से 50 किलोमीटर्स, स्मॉल विलेज. और यहाँ टी कॉफ़ी पीने का मज़ा ही कुछ और होगा. ये देखिए, दिस इज़ द होल वैली. यहाँ हमेशा मोस्टली क्लाउड्स रहते हैं. कुछ एक रिजॉर्ट्स हैं. और ये कुछ हिल टॉप कैफ़ेज़ भी हैं, ओपन एयर कैफ़े. ब्यूटीफुल प्लेस. दिस इज इट. बस यही आई थिंक 50 मीटर्स भी नहीं है टोटल इसका डिस्टेंस, बट इट हैज़ ए एक्सीलेंट व्यू. आने की रोड थोड़ी सी नैरो है, so be careful. If you are a good driver, then only come. Otherwise, it's a lovely place. You will enjoy for sure for a couple of hours at least. बाकी कुछ रिजॉर्ट्स भी हैं, यहाँ स्टे भी कर सकते हैं. कुछ और ये है कोटा बाग, कुंजा खड़क और ब्रह्मसरी टेम्पल. असोर गांव है 11 किलोमीटर यहाँ से. कुंजा खड़क है 18 किलोमीटर. तो ये जो है रोड आ रही है फ्रॉम पंगोट. यहाँ बहुत सारे मंकीज़ और आपको मिल जाएंगे, लंगूर. डेंस फॉरेस्ट, एक्सट्रीम डेंस फॉरेस्ट. तो ये कैफ़े घुग्गू टीज़, तो यही है. दैट्स ऑल. घुग्गू गाम.